Realme का C53 जिसमें ऑडियो साउंड नहीं आ रहा है। ये वाटर डैमेज फ़ोन है। पिछली बार इसको रिपेयर करके दिया गया था और दोबारा से ये आ गया है, तो इसमें रिंगर साउंड हमारा काम नहीं कर रहा है। और अभी हम आपको चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे कोई साउंड वगैरह प्ले करके देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे कोई साउंड नहीं है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भी साउंड नहीं है, स्पीकर से बाहर आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आज हम इसी का रिपेयर करेंगे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या है मामला। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा सड़ा हुआ यहाँ पे रिंगर आईसी दिया गया है। कुछ कैपेसिटर है वो भी हमारा सड़ चुका है, तो इसको हम यहाँ से रिप्लेस करेंगे और देखते हैं हमारा साउंड आता है या नहीं आता है, ठीक है। मदरबोर्ड को बाहर निकालते हैं। तो इस जगह पे आप देख सकते हैं ये हमारा रिंगर आईसी है। यहाँ पे कैपेसिटर वगैरह बहुत सारा कुछ सड़ चुका है, आप देख लीजिए यहाँ, ठीक है। यहाँ से एक कैपेसिटर भी निकला हुआ है। तो सबसे पहले ये कुछ पार्ट्स है जिसको हम रिप्लेस करते हैं, इसको बाहर निकालते हैं।
दूसरे बोर्ड से कुछ कुछ पार्ट्स यहाँ पे था जो लगा दिया है दोस्तों हमने, और अब इसको हम चेक करेंगे। ठीक है, ये आईसी आप देख सकते हैं बिल्कुल सड़ चुका था। देखिए ये कितना सड़ चुका है ये। ऑन करते हैं मोबाइल को। चलिए इसको ऑन कर दिया है दोस्तों। अब हम थोड़ा इसको चेक करके देखेंगे कि ये हमारा प्रॉब्लम जो था रिंगर वाला वो सही हुआ है या नहीं। ठीक है, तो फ़ोन को हमने ऑन कर दिया दोस्तों। अब यहाँ पे हम चेक करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़िलहाल के लिए दोस्तों इतना ही।